गुलाबी और नीले रंग में बंधा एक लंबा रोमांस एक लगू कहानी में एक लेकन सुमू की वेबसाइट जिससे में संबंधिन्थ हूँ अपनी लेकन संकेत में कुछ ऐसा लेखा अपनी तीसरी शादी की पौशाक का वर्णन करें निमनिखित एक फ्लाश फिक्षन है जो उस विबरन से उत्पन हुई है फ्लाश फिक्षन एक बहुत ही लगू कहानी होती है जो आम तोर पे हजार शब्दों से भी कम होती है तो ये है एक लंबा रोमांस एक चोटी सी कहानी में मेरे तीसरे विवाह के लिए मैंने कुछ ऐसा पहना था जो मेरे समिदाए की किसी भी दुलन ने कभी भी नहीं पहना था ये हमारा तीसरा और एक मात्र सार्वजनिक विवाह था बले ही हमारा विवाहिक चीवन दो दशक पर शुरू हो गया हो वह सोने के ब्रोकेट बाली एक गुलाबी सारी थी और पल्लू के केनारे पर लटके नीले मोती पल्लू वह हिसा जो कंधे पे डीला लटका हुआ रहता है ना परंपरागत रूप से भारतिये शादी के जोड़ी चमकीले लाल रंग के ही होते हैं या फिर ऐसा उत्तर भारतिये बॉलिवुड आपको विश्वास दिलाएगा लेकिन हम भारत के डक्षिन में चमकीले सफेद रंग की सारी पहनते हैं जिसमें सम्रिद सोने प्रोकेट का काम होता है पर मैंने इसके बजाए गुलाबी चना आखर यह हमारी तीसरी शादी थी ना केवल कोई भी महमान नहीं जानता था कि मैं तीसरी बार दुलन बनी थी जब हम केवल साथ और पांच साल के थे हमारी माओं ने मजाक में रुदर और मजे एक गांट में पांट दिया था हमेरे माओं ने हमें अपने मिदता की स्मृती के रूप में एक दूसरे को चाक्लाट का टुकडा के लाने के लिए कहा और दिल खोल कर हसीन जैसे कि वो अपनी गुड़ियों के शादी करवा रही हूँ हम दोनों की माएं बच्पन की सहीलियां थी और नियती ने उन्हें विवाव परांथ एक ही महले में ला गिया था रुद्र और में पडोसी थे इसलिए खेलने के लिए स्पेशल दिन निकालने के लिए कोई भी ज़रूरत नहीं थी हम हमेशा साथ रहते थे अपना आदा बच्पन हमने एक दूसरी के घर ही बिताया उसके घर में लेगोस थे और मेरे घर में एक सुन्दर सा गुडिया का घर थोड़ा सा दबंग होने के नाते मैं हमेशा रुद्र को अपने घर के खेल में शामिल किया करती थी मैं पहले तो गुसा करता नेकिन बाद में इसमें शामिल हो जाता क्योंकि मैं अपने खिलोन के किचर वेर पर उसे एक तम चटक चॉकलेट के केक्स परोसा करती थी वो रिश्वर थी और वो किचन वेर उसकी माने ही मुझे दिया था रूदर को गुलाबी प्लेट बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी पर उसके नीले कप उसे बहुत पसंद थे जब तक हम किचोर वस्ता में आएं तब तक हमारे अलग अलग दोस्त थे और हम अपने बच्पन की यादों से कुछ शर्मिंदा महसूस करते थे हमारे पूरे जेवन की याद जुड़ी थी हमारे बच्पन के साथ पर जब उसने कॉलेज के लिए शेहर चोड़ा तब मुझे एहसास हुआ कि मुझे उसकी कितनी याद आती थी फिर आरंब हुआ हाथ से लिके पत्रों का एक सिलसला इस पत्रचार में हम कुछ खास नहीं लिखते थे पर कुछी हफ़तों के बाद उसके पत्राने बंद हो गए फिर जब मैंने रूदी की मा से शिकायद की तो फिर महौदे ने एक पोसकार भीजा जिस पे लिखा था कि वे परिक्षा में व्यस्त हैं कुछ दिनों के बाद उसकी माने अकस्मक ही मुझे बताया कि उसकी एक प्रेमिका है एक गल्फरिंड उसके बाद अग्दा पत्र लिखने से पहरे मैंने कई महीने सोचा एक कश्मकश्टी रही पर फिर मैंने एक पोसकार भेज दिया उसके एक दिन बाद ही मुझे एक लंबासा पत्र मिला उसने मुझे अपने तूटे हुए दिल के बारे में सब कुछ बताया पर और कुछ भी नहीं कहा पत्र में मेरा नाम तक नहीं था जैसे कि उसने एक डाइरी में एंट्री लिखी हो सवाई एक इशारे के उसने जो कागस लिखने के लिए चुना था उस पर उसने सब कुछ कह दिया उस कागस के कोनर पर गुलाबी प्लेटो का धेर की छवी थी और कागस की सीमा में चपे नीले कब थे पिलकुल केंदर में गुलाबी और नीले रंगी केटली का एक बड़ा सा वाटर मार्क था अपने गुस्से में लगबग मैंने उसे अंदेखा कर दिया था दो दिन बाद जब ये बात मेरे ध्यान में आई तो मुझे उस कागस के रंगों में एक संधेश समिना और सब समझ आ गया वे हमारा दूसरा और सब से महत्वपूर्ण विवा था ना फूल, ना फेरे, ना पवित्र अगनी, ना अतिथी, ना ही कोई जमघद हम दोनों तो को सो दूर दूसरी प्रांतों में थे, एक शेहर में भी नहीं उस दिन लगा, जैसे हम किसी एक भाषा से जुड़े हैं, जो उन जाने में ही बुनी गई थी बच्चपन की यादों की, जैसे घर-गर खेलना, लेगो उसके कार बनाना, अपार्टमेंट बनाना हमारा बच्चपन एक तयारी था, हमें किसी समाहरों की जरूरत नहीं थी प्रते एक चाय पार्टी, एक मिनी विवाह थी, नीना और गुलावी, हमीशा साथ रहे जब मेरे विवाह का पशाक तयकरने का समय आया, तो एक भार्टी दुलन के विपरीत, जो हमेशा केवल नया पहनती है मैंने कुछ पुराना पहनना पसंद किया, कुछ ऐसा, जो हमारे दोनों की यादों के खजाने में चमक रहा था तो मैंने एक गुलावी साड़ी चुनी, जो मेरी मा तब पहनती थी, जब हम बच्चे थे और रुद्र अपनी मा के एक पुराने दुपटे से नीले मोती ले आया, जिसे वे तब पहनती थी, जब हम दोनों घर-घर खेलते थे और फिर एक अनुभवी दर्ची ने उस साड़ी पर अपनी मोहर लगा दी, अनुभव में बंधाय रष्टा